सो हे गाइज़, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। सो गाइज़, मैं अभी इतना पसीना पसीना क्यों दिख रहा हूँ? क्योंकि हम अभी कूलर का काम कर रहे हैं। आज कूलर इंस्टॉल करना है हमारे घर में। सो इसलिए इसके लिए वो सब नट वगैरह, उसको पेंटिंग वगैरह चालू है। सो अभी दिखाता हूँ प्रोसेस आपको। ये देखिए, पूरा मतलब रस्ट चढ़ गया है इस पर, और ये नट भी नहीं खुल रहे इसकी वजह से। और अभी देखते हैं, ट्राई करते हैं, ये खुला तो ठीक। वैसे हमारा कूलर बहुत सही है भाई, बहुत सही है। इसको पेंट भी मारना पड़ेगा। देखो कितना सारा रस्ट हो गया। अभी देखते हैं क्या करते हैं। तो ये सब कुछ मैंने कलर किया है। बस ये अभी थोड़ा सा जो कि रह रहा है वो पापा जी मारे हैं। ओके गाइस, यार अभी है ब्रेकफास्ट टाइम। गाइस यार अभी है ब्रेकफास्ट टाइम, और ब्रेकफास्ट में है पोहे, जो कि बहुत सही दिख रहे हैं। अभी जल्दी गाइस, अभी मैंने फाइनली थोड़ा सा कूलर का काम करके आया हूँ, और अभी मैं ट्यूशन निकालता हूँ, जल्दी से भागना पड़ेगा। सो अभी मैं जा रहा हूँ ट्यूशन को। सो मिलते हैं ट्यूशन आने के बाद, ट्यूशन से आने के बाद। सो गाइस, अभी है ट्यूशन के बाद वाला टाइम। मतलब ट्यूशन से आ चुका हूँ, और अभी मेरी मम्मी मेरे लिए फ्राइज़ बना रही है, पोटैटो फ्राइज़, मैकडी के जैसे। सो गाइस देखिए, यहाँ पर मम्मी जी पोटैटो फ्राइज़ बना रहे हैं, और यहाँ पर वो उसको फ्राई कर रहे हैं। मम्मी जी थैंक यू, धन्यवाद मम्मी जी। वेलकम। मम्मी जी का मूड ऑफ है आज, पसीना नहीं झाली। अभी हमने ये स्टार्ट करने के लिए बस इतना सा ले लिया है, थोड़ा सा। मम्मी जी बोले ये ले लो, इट्स बेटर देन मैकडी। हाँ यार बहुत सही है। खाना पीना हो चुका है। मेरी मम्मी इतनी अच्छी है कि हर बार कुछ तो भी बनाती है, और मम्मी ने बनाई है लस्सी। वाओ, नया इन्वेंशन। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा साल। गाइस, अभी रात हो चुकी है, और मेरी इच्छा थी कि आज इतना सब कुछ इतना काम किया ना, क्या ही बताऊँ, इतना थक गया मैं। और भाई अभी हम दोनों की ऐसी लड़ाई चल रही थी, मेरे को सिर पे इधर पीछे एकदम जोर से लगा यार।
और मेरी मम्मी एकदम मतलब टेंशन में है क्योंकि मेरा है ना सिर दुखता है 1-2 दिन में, मतलब 4 डेज में दुखता है मेरा सिर। तो अभी देखते हैं, अभी कूलर लग चुका है हमारा, अभी उसका स्पीड भी कम करना है थोड़ा सा और फिर मज़े उठाने हैं भाई लोग। हाँ सो गाइज अभी हमारा कूलर लग चुका है और हम इसी स्पीड में इसको रखते हैं, एकदम रेगुलेटर है इसको, मेन बात तो। और भाई लोग ये एकदम मस्त कूलर है और ऐसे ही स्पीड में हमारे यहाँ पर रहता है मस्त। अभी से ही ठंडीगार हवा है और अभी यहाँ पर है ना पूरा सेटअप करने वाले हैं हम लोग। तो देखते हैं अभी, आज तो ऐसा ही टेम्पोररीली लगाना है, इधर ऐसी जाली भी लगानी है ऐसी मस्त, और फिर मज़ा उठाओ भाई लोग। यार आज के ब्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में। जिसने भी लाइक नहीं किया लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं ये